यह सैलून का मैनेजर इस आदमी का सोने की चेन काट लेती है। तभी यह आदमी सर्विस कंप्लीट हो जाता है। तभी तौलिया हटाता है तो सोने का चेन नहीं रहता है। मेरी सोने की चेन कहाँ गई? मैं तो पहन कर आया था और अभी चेन नहीं है। तभी लड़की कहती है आपके पास क्या सबूत है किसने चुराई है? आपके सामने इसकी चेकिंग कर लेती हूँ। तभी आदमी कहता अगर सोने पहन कर नहीं आया तो मेरी बीवी मेरे गला काट देगी। और हाँ, मैं चैन पहन कर आया था। तभी पुलिस आता है। तभी इधर ये लड़की सोने की चैन को इसके पॉकेट में डाल देता है। तभी इस आदमी की तलाशी ली जाती है तो इसके पॉकेट में सोने का चैन निकलता है। तभी आदमी कौन रहता है? यह देखने से पहले यह बच्चा भूख से तड़प रहा है और इसे खाना देने वाला कोई नहीं है। आज देखते हैं इस बच्चे के लिए कौन चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करता है। यह इस एरिया का पुलिस कमिश्नर रहता है और कहा कि आए दिन इस सैलून से सामान चोरी हो रहे हैं और कंप्लेन भी आ रहे हैं, इसलिए सोचा चले हम भी बाल बना लेते हैं। तभी इन दोनों को थाना ले जाता है।